जय माता दी मेरे प्यारे भाई बहनों और माताओं। तो देखिए आज मैं आपको बता रही हूँ एक बहुत ही एकदम सरल उपाय और अच्छा, जब भी आप लोग को सर्दी खांसी हो तो बनाए। तो देखिए मिनटों में सर्दी खांसी दूर होता है। देखिए हमने यहाँ पे एक भगोना लिया है, इसमें हम 2 कप पानी डालेंगे। हमने 2 कप पानी डाल दिया। इसको हम पकाते पकाते 1 कप कर देंगे। देखिए हमने ये लिया है गुड़, तीसी, आधा चम्मच अजवाइन, 4-5 लौंग, दालचीनी, काली मिर्च, हल्दी और ये अदरक का टुकड़ा। अब हम इसमें क्या करेंगे, इन सब चीजों को देंगे। देखिए हमने सबको इसमें कुचल लिया। अब हम इसी में का पानी डालेंगे, दूसरा नहीं, इसी में का पानी डाल के इसे अच्छे तरीके से मिला के हम सब निकाल देंगे। हल्दी और गुड़ ये भी हम इसमें डाल देंगे। और इसे हम कब तक पकाएंगे, जब तक कि 1 कप से कम ना हो जाए। करीबन इसे हल्के आंच पे आधा घंटा तक हम इसे पकाएंगे। तो देखिए ये हमारा पक के तैयार हो गया। हमने बोला था ना 2 कप पानी डाला है, पकाते पकाते आधा घंटा 1 कप कर देंगे तो ये हमारा पक के तैयार हो गया। अब हम इसमें क्या करेंगे, ये तुलसी का ड्रॉप है, इसमें 4-5 बूंद हम ड्रॉप डालेंगे। कोई भी पी लो, मिनटों में सर्दी खांसी दूर।